पोइट्री बेस्ड ऑन अ रियल स्टोरी। एक नाजुक सी वो कली थी, अपने पापा की वो परी थी। एक नाजुक सी वो कली थी, अपने पापा की वो परी थी। पापा के छाँव में उसकी आज़ादी थी। अपने पापा की छाँव में उसकी आज़ादी थी और कहती खुद को वो पापा की शहज़ादी थी। उसकी आँखों को माँ के रूप में भी पापा दिखा। उसकी आँखों को माँ के रूप में भी पापा दिखा। हर शब्द में उसके कलम ने बस पापा ही लिखा। दोस्ती पापा, प्यार पापा, सुख में पापा, दुख में पापा, घर में पापा, बाहर पापा, पापा ही पापा, चाहे हो कोई भी स्यापा। वो शहज़ादी अपने पापा की दीवानी थी। वो शहज़ादी अपने पापा की दीवानी थी। उसकी ज़िंदगी में सिर्फ पापा की मनमानी थी। मानो पापा ही उसकी एकमात्र कहानी थी। माँ की आंचल से ज़्यादा, अपनी माँ की आंचल से ज़्यादा पापा की गोदी में सोई थी। माँ की दूरी से ज़्यादा पापा के साथ रहने को रोई थी। थे पापा उसके लाखों में, थे पापा उसके एक लाखों में, क्योंकि शहज़ादी की हर बात थी उनके सराखों पे। पर न जाने उन्हें किस सुगंध की चाहत थी, ना जाने उन्हें किस सुगंध की चाहत थी जो कली को हाथों तले निचोड़ दिया। जो अपनी ही नाजुक सी कली को हाथों तले निचोड़ दिया और अपनी परी के पर ही मरोड़ दिया। पापा के खातिर उसने सारे रिश्ते, सपने तक को तोड़ दिया। उसके पापा ने तो अपनी शहज़ादी का नाजुक सा दिल ही तोड़ दिया। एक रात काली आंधी आई थी। एक रात काली आंधी आई थी और शहज़ादी के अस्तित्व में ही आग लगाई थी। उसके जान शान मान, उस शहज़ादी के जान शान मान पापा, पापा ने उसे हवस की आग में नोचा था। उसकी ज़िंदगी की डोर पापा होने के रिश्ते के नाम तले दबोचा था। आखिर क्या, क्यों और कैसे, क्या, क्यों, कैसे की आगोश में वो शहज़ादी जल रही थी और अपने पापा का ये रूप देख घुट घुट के अंदर ही अंदर मर रही थी। उसने इंसानियत तो खोया, उसने इंसानियत तो खोया, अब हैवानियत को अपनाया। उस शहज़ादी को खून के आंसू रुलाया था जब उसके चरित्र पर उसके पापा ने ही दाग लगाया था। हो रही शहज़ादी को खुद से नफ़रत थी। हाँ, अब हो रही शहज़ादी को खुद से नफ़रत थी, हैवानियत सी जो ये इंसानों की फितरत थी। अब वो नाजुक सी कली सबकी नज़रों को कांटों सी लग रही थी। वो नाजुक सी कली सबको कांटों सी लग रही थी। वो शहज़ादी जो अब पराक्रमी सी बन रही थी। प्यार से भरी शहज़ादी, प्यार से भरी वो शहज़ादी अब प्यार से ही दूर हो रही थी और नफ़रत करने को वो मजबूर हो रही थी। I'll continue the story in my next poem. Thank you.